एक तोता रोज रेल की पटरी के किनारे आता था। एक दिन उसकी चोंच में एक छोटा सा बीज था। उसने वो बीज पटरी के पास की सूखी जमीन में बो दिया। लोग हंसे, यहाँ पेड़ कैसे उगेगा? लेकिन तोता रोज आता, उस जगह बैठता, इंतजार करता। बारिश आई, सूरज निकला, धीरे धीरे वहाँ एक छोटा पौधा उगाया। कई हफ्तों बाद वहीं एक हरा भरा पेड़ खड़ा था, ट्रेनों को छांव देता हुआ। और उस पेड़ पर बैठा था वही तोता जिसने सबका मजाक झेलकर एक हरियाली पैदा की थी। फिर तोता होने लगता क्योंकि आप लोगों ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।